कद्दू है, ये चिकन कौरमा है, चिकन कौरमा, ये दाल चना है, और दाल माश है, ये आलू मटर गाजर है, ये चिकन बिरयानी, ये इनका रेस्टोरेंट का अंदर हिस्सा है। ये देखें ये इनके मेन्यू है, ये इसलिए आगे चल के देखते हैं। थोड़ा सा रश के टाइम रश होता है ना। ये दाल माश के लिए और आलू मटर गाजर के लिए। ऐसे ही होगा और कुछ नहीं।
क्या है ये क्रीम ये कितनी देर लगेगी इसको? इसमें बस ये तैयार है। अब घी निकल आया, देख लो ये घी निकल आया, ये अब तैयार है। ये देखें ये क्या तैयार है। अब देखेंगे आलू अंडा बनते हुए। ये आलू जो पहले से उबाल के रख लेते हैं जी, पहले से बॉयल करके रख लेते हैं ना, ताकि फिर आपको पता है आपको जल्दी जल्दी का होता है। उसका फ़ायदा ये होता है कि फिर उसको देर नहीं होती। बन गया जी, ये बन गया। एक सलाद ला दीजिए, सलाद अच्छा जी। भाई एक आलू मटर गाजर लानी आप। अच्छा जी, आलू मटर गाजर। अच्छा जी। कितने बजे तक ओपन रहता है? जी, अच्छा फ्राई करके भैया बढ़िया पे हाँ अच्छा भाई एक मिक्स सब्जी ला दो, एक मिक्स सब्जी नाल ना है मिक्स सब्जी। अब देखें दाल चना अचारी बनाने लगे हैं, वो देखें कैसे बनती है। दाल चना अचारी में देखें जो अचार डाल रहा है, इसमें अचार डलता, कितनी प्यारी खुशबू आ रही है यार। अब हम लगाने लगे दाल, शाही दाल। अब वो देखें कैसे बनती है, क्या ऑर्डर है? क्या उसकी रेसिपी है। शाही दाल दाल शाही में इसमें दाल शाही में पहले ये अंडा फ्राई करते हैं, अंडा फ्राई करके फिर उसमें चिकन डालते हैं। चिकन डाल के फिर उस जब फ्राई हो जाता है अंडा और चिकन फ्राई हो जाता है तो उसके बाद फिर हम उसमें दाल माश ऐड करते हैं। ठीक है, फिर उसके बाद मसाले मिर्च वगैरह मसाले वगैरह लगा के
रेडी कर देते हैं। ठीक हो गया। ये देख रहे हैं ये चिकन है, ये चिकन है शाही दाल के लिए। मुर्गी नो बाली है नहीं जेरी पक्की हुई वो खा लेंगे जानी है। इधर आओ। ये मसाला डालते हैं। कहाँ है रोटी? वेरी गुड वे तो ज़्यादा वे ना फिक्स में काफ। ठीक है, ये शाही दाल तैयार होगी। ठीक है, ये अंडा और चिकन। जी जी आओ जी। थोड़ी की डाली है यार। ये प्लेटों में तैयार होके कस्टमर को खिलाओ। हाँ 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 बोल बोल। ग्रेवी देखो प्याज कट के ला दिए।